अस्सलामुअलैकुम। तो गाइस कैसे हो? एक नई वीडियो के साथ उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक होंगे। तो गाइस आज बहुत मैच अच्छा हुआ। जो नए बंदे हैं भाई वो सब्सक्राइब कर लो, जो पुराने हैं वो लाइक कर लो, मेहरबानी होगी। और जो नए बंदे सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी साथ दबा दो ताकि आने वाले तमाम वीडियो जल्द से जल्द पहुंच सके। तो वीडियो तो स्टार्ट हो गई, तो चलो देखते हैं क्या हुआ। इधर एक बंदा था चूतिया, तो उसको मारते फिर देखते आगे जाएंगे। इसको Enemy तो down. खल्लास कर देते यहीं पर, फिर जाएंगे आगे। और यहाँ पर दो टीमों ने एक साथ मुझ पर रश कर दिया था भाई। बस आगे क्या होता है, गेम बहुत इंटरेस्टेड है भाई। ये स्किप ना करें, आगे देखते हैं क्या होता है। बस देखो गाइस, फ्रेंड्स जो भी नए बंदे सब्सक्राइब कर लो प्लीज़, मेहरबानी होगी। और Enemy down. वीडियो रोज़ाना वीडियो बना के आप लोग भी देखें और फन भी करें Enemy इस down. वीडियो से। देखते हैं भाई कि क्या होगा। इधर एक बंदा आ गया है, उसको पहलते पहले फिर आगे जाएंगे कि क्या होता है। Enemy down. बंदे को मार के लूट करते, पता नहीं चलता कि पीछे बंदे हैं नहीं है, बस लूट पे ही पड़ा हुआ है बंदे। इधर एक स्क्वाड ख़त्म, अभी जाएंगे आगे। देखो भाई अभी पब्लिक लूट नहीं था, थोड़ा लूट करते हैं अभी जाएंगे। तो चलो देखो भाई, यहाँ पर एक बंदे को नोट किया, पता नहीं कहाँ गायब हो गया। देखते उसको पहले, फिर आगे जाएंगे। इसको पहला अभी चलते हैं आगे। तो बस देखो भाई, इधर बाइक पे दो टीम एक साथ रश कर देते हैं और बहुत इंटरेस्टेड वीडियो है। बस देखो एक बंदे डॉग लूट रहा है, पता ही नहीं चल रहा इसको क्या होगा। Enemy. इसको ख़त्म Enemy कर देते हैं down. पहले। Enemy. Enemy down. इसको एक नॉक, तीन बंदे दे दो इसको, दो बंदे, दो तीन बंदे। Enemy. इसको पहला 0 HP रहेगा क्योंकि यार रिवाइव चाहिए होता Enemy. तो इसको भी डैमेज किया। अब इसको खल्लास करने के लिए जा रहे हैं, देखते हैं कि ये खल्लास कर लेंगे या हमको मारेंगे। लेकिन नहीं, हम इसको खल्लास Enemy. कर देंगे। बैरल Enemy का तो एक down. साथ बहुत जमती है। एक को तो नहीं किया, एक रह गया उसका। दो नॉक पड़ा हुए हैं अभी भी। Enemy. मेहरबानी। और नए जो बंदे हैं सब्सक्राइब। Enemy और down. ये हम लोग की चोरी कर देते, इस्तेमाल किया था हमने तो क्यों चोरी की है भाई। Enemy. Enemy down. और चूतिया था पीछे, इसको खल्लास कर देते। यहाँ पर पहली स्क्वाड ख़त्म, अभी दूसरी स्क्वाड पे रुके हुए बंदे आ रहे हैं। यार बंदे नहीं मिलते, पता नहीं क्या है, कहाँ चुपते हैं बंदे। Enemy. एक बंदा है हाईवे पे, Enemy तो लाइक down. एंड सब्सक्राइब मत भूलना भाइयों, क्योंकि आने वाले तमाम वीडियो आपको जल्द से जल्द
फायर भी आ रहा है आगे से, उधर जाके उसको फेंक दो। फिर चिकन डिनर कलर आ रहा है, चिकन डिनर भी करेंगे। Enemy down. Enemy. इस बंदे ने फिनिश कर लिया। ये एक को तो हम ब्लास्ट कर देते हैं। Enemy. Enemy down. ये सामने आ रहे और बंदे भी नहीं दिखा रहे कि कोई मेरे सामने है। तो देखो भाई क्या होता है। Enemy down. तो कमेंट में बताएं कि मैं सेंसिटिव वीडियो बनाऊँ। इसकी सेंसिटिविटी कितनी है इसके लिए। पबजी मोबाइल लाइट, पबजी मोबाइल को भी किसी को चाहिए तो वो भी बताओ, उसका भी दे देता हूँ। बंदे Enemy. एक दूसरे का एक मरा हुआ था उसका। Enemy down. इसको खल्लास कर देते हैं। ऐसे थोड़े लूट करके एमओ नहीं, इसलिए थोड़े लूट करके जाएंगे। अभी तकरीबन 3 बंदे रह गए। भाई चिकन डिनर हो गए तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ठीक है। मेहरबानी होगी। चिकन डिनर हुआ तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। एक बंदा ड्रॉप के लिए कैंपिंग कर रहे है, ड्रॉप को बचाने के लिए। देखो बस कि कैसे फैलते हैं इसको। नहीं चलता के बंदा के मार रहा है। Enemy. Enemy down. इसको भी फिनिश कर देते हैं। आगे चलो और देखते हैं कि और क्या होगा। 2 बंदे रह गए बस, दोनों को ख़त्म कर देते तो अच्छा होगा, क्योंकि चिकन डिनर भी हो जाएंगे। और पीछे से कोई मार रहा है, पीछे से। देखते हैं कि क्या होगा। चिकन डिनर हुआ तो सब्सक्राइब